अस्सलामुअलैकुम। आज 19 जुलाई को फ्लड फोरकास्टिंग डिवीज़न लाहौर ने एक नई वार्निंग जारी की है, जिससे 20 से 24 जुलाई के दौरानिए में यहाँ पर दरिया चनाब मराला के मकाम पर जैलहम में मंगला अप स्ट्रीम में यहाँ पर जो है वो मंगला के दरिया में जो है वो डाउन स्ट्रीम में जो है वो सैलाबी सूरत हाल बनने का इम्कान नहीं है, लेकिन अप स्ट्रीम में पानी का बहाव जो है वो यहाँ पर बढ़ सकता है। दरिया काबुल और इसके मुल्हिका जो नाले हैं उसमें ऊँचे दर्जे के सैलाब का इम्कान है। दरिया जैलहम और चनाब के अहम मुल्हिका नालों में तोयानी का इम्कान है, जबकि पख्तूनख्वा और डेरा गाजी खान इसके अलावा शुमाली बलूचिस्तान के बरसाती नालों में फ्लैश फ्लडिंग का इम्कान है। तो रावलपिंडी, जैलहम, गुजरांवाला, सरगोधा, खुशाब, सियालकोट, गुजरात, नारोवाल, लाहौर, उकाड़ा, सहीवाल, बहावलनगर और फैसलाबाद ये वो इलाके हैं जहां पर महकमे मौसमियात पाकिस्तान ने जो है वो अलर्ट जारी किया है कि इन इलाकों में जो है वो अर्बन फ्लडिंग हमें देखने को मिलेगी। इतनी भारी बारिश यहाँ पर होगी कि जो नशेबी इलाके हैं वो ज़ेरे आब आ सकते हैं। मुमकिन है कि जो बारिश शो हो रही है, अगर ऐसी बारिश हो जाती है तो जो जुलाई की औसतन बारिश है उससे इंशाअल्लाह ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। वैसे कई इलाके बारिश हासिल कर चुके हैं, अब टुकड़ियों की शक्ल में कुछ इलाके बचे हुए हैं, उनमें बारिश नहीं हुई, जैसे भक्खर के इलाके शामिल है, ये एक अलग बात है। लेकिन हम अगर ओवरऑल देखें तो इंशाअल्लाह जुलाई के अख्ताम तक जो एक मायूसी बनी हुई थी वो इंशाअल्लाह आपको ख़त्म होती नज़र आएगी। अगस्त और सितंबर भी इंशाअल्लाह अच्छा रहेगा। बात करते हैं यहाँ हम दरिया चनाब की। तो दरिया चनाब की सूरत हाल पर नज़र डालता चलूँ। दरिया रावी, दरिया सतलुज, दरिया जैलहम ये अभी फ़िलहाल नॉर्मल हैं, लेकिन दरिया चनाब में आज दिन 12 बजे की जो अपडेट है 19 जुलाई की, इसमें जो है वो निचले दर्जे का सैलाब है। जो अप स्ट्रीम था वो यहाँ पर जो है मतलब आमद जो थी वो यहाँ पर थी 1,47,000 की, 1,47,000 की आमद थी। यहाँ पर जो इनफ्लो था वो यहाँ पर देखा जा सकता है, जबकि जो आउटफ्लो है वो यहाँ पर 1 लाख जो है वो 24,000 था। यहाँ पर 1,24,728 क्यूसेक जो है वो दर्ज किया जाता है और ये निचले दर्जे का सैलाब जो है वो मराला के मकाम पर रिकॉर्ड किया गया है। ये रात सिर्फ मुख्तसर दौरानिए की बारिश हुई है जम्मू कश्मीर में। जो बारिश की सूरत हाल नज़र आ रही है, अगर ऐसी हो जाती है तो यहाँ पर ऊँचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का इम्कान रहेगा। चनाब पर कोई पाकिस्तान में डैम नहीं है, जिसकी वजह से मराला से जो पानी जो है वो आता है अखनूर से मराला के मकाम पर, तो वो सारा का सारा जो है वो आपको समंदर में जाता हुआ दिखाई देगा। तो ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल बन सकते हैं। मुमकिन है कि 2.5 से 3.5 लाख क्यूसेक तक की जो सैलाबी सूरत हाल है वो यहाँ पर बनने के ख़तरात मौजूद हैं। दुआ है कि ऐसी सूरत हाल ना बने। तो दरिया के जो अंदर लोग बैठे हैं या किनारे के करीब हैं वो अपनी एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर लें। बात करते हैं हम यहाँ पर जो है वो इस सैटेलाइट इमेज के। तो आप देख सकते हैं पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में यहाँ हल्के से गहरे बादल मौजूद हैं और कई इलाकों में जो है वो शदीद हब्स का सामना भी आप कर रहे होंगे, जिसकी वजह से कई इलाके जो है वो जो काफ़ी परेशान हैं। मकीन कई इलाकों में इंशाअल्लाह जो है वो कल से मौसम में बेहतरी आएगी। परसों इंशाअल्लाह अक्सर इलाकों में जो है वो मौसम में आप खुशगवार तब्दीली भी देखेंगे। बात करते हैं हम यहाँ पर जो है वो सिस्टम की। तो इस वक्त ये सिस्टम साइक्लोनिक सर्कुलेशन की हालत में बिहार और झारखंड के मुल्हिका इलाकों पर मौजूद है, आगे बढ़ रहा है। सीजनल मानसून ट्रफ का जो मशरकी सिरा है वो यहाँ जो है श्रीगंगानगर राजस्थान के इलाके मतलब वस्ती पंजाब तक, जैसा कि आपको पहले आगाह किया था कि उकाड़ा और पाकपत्तन के आसपास यहाँ पर आ जाने के इम्कान मौजूद है। ये बहावल नगर से उकाड़ा के दरमियान यहाँ पर जो है ये ट्रफ अब पहुँच चुकी है और उम्मीद है कि अब यहीं पर रहेगी। नीचे की तरफ इसके सिरकने के इम्कान अभी फ़िलहाल नहीं है। तो आने वाले दिनों के दौरान जो लो प्रेशर जोन बनेगा वो इन इलाकों में बन सकता है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है वो शदीद बारिशी सूरत हाल, शदीद सैलाबी सूरत हाल बनने के इम्कान ज़ाहिर किए जा रहे हैं। तो फिलहाल अगले 24 घंटों की बात करें तो अगले 24 घंटों के दौरान भी इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, अटक, जैलम, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, चकवाल, तलागंग, मियांवाली, मंडी बहाउद्दीन, वजीराबाद, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, शेखुपुरा, लाहौर, यहाँ पर कसूर के इलाकों में कुछ गहरे बादल बन सकते हैं। कहीं कहीं जो है वो बारिश भी देखने को मिल सकती है, लेकिन कल दोपहर के बाद से लेकर शाम रात और उसके बाद 24 तक जो है वो पंजाब के तमाम इलाकों में बारिश रिकॉर्ड की जाएगी। जनूबी पंजाब के जो भाई हैं उनको काफ़ी हद तक जो है वो इंतज़ार है कि हमारे पास बारिश कब आएगी। तो जनूबी पंजाब के अक्सर इलाकों में पहले बताया था कि जो बारिशों का इम्कान है वो यहाँ पर जो है वो 22 से लेकर 24 तक होगा। 21 को लिया, डेरा गाजी खान के कुछ इलाके शामिल हैं, तोसा, कोटद्दू, इन इलाकों में कुछ आंधी बारिश हो सकती है कल शाम रात से 21 के दरमियाने में। तो ज़्यादा जो शिद्दत होगी वो 21 और 22 के दरमियानी शाम रात से लेकर 24 जुलाई के दरमियान रहेगी। तो जनूबी पंजाब के भी इंशाअल्लाह तमाम इलाकों में बारिश रिकॉर्ड की जाएगी। इस सिलसिले से 20 से लेकर 24 जुलाई तक यहाँ पर रहीम यार खान से लेकर
इंशाअल्लाह जहलम तक अक्सर इलाकों में बारिश होगी और जो वस्ती और शुमाली पंजाब के इलाके हैं यहाँ पर जो है वो भारी से बहुत भारी बारिश के स्पेल भी देखने को मिलेंगे।